dad cooks for today. Hello, good morning guys, this is Nitish. Welcome to my mini vlog. As usual सुबह उठकर हम लोग निकले जिम के लिए. आज मेरा था पुल, सो मैंने मारा बैक, ट्रैप्स और बाइसेप. इसके साथ मैंने वर्कआउट किया खत्म, निकला घर के लिए. फिर वही सेम रूटीन, अपना बेड मिलाया, रेडी हुआ और निकल गए ऑफिस के लिए. पहले गए एचओ में, उसके बाद थोड़ा काम किया और निकल गए हम लोग साइट के लिए. ये है हम लोगों का साइट जहाँ पर काम हो रहा है कंस्ट्रक्शन का. यहाँ से बहुत सुंदर गैंगटॉक का व्यू मिलता है. ऑफिस खत्म होने के बाद हम लोग गए थोड़ा एचओ में, काम था थोड़ा मेरा. देखा पूल खेल रहे थे तो हम लोगों ने मारा एक दो हाथ. आए घर में बाबा कर रहे थे गार्डनिंग. आज कुकिंग भी किया आज बाबा ने. आज के लिए इतना ही गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग.